राधे सभी को। कैसे हैं सभी? आई होप कि सभी ठीक होंगे। देखिए आज का शिमला का सुबह का 10 बज रहे हैं। अभी 10 बजे का व्यू देखिए। देखिए सिर्फ बादल है। ये देखिए शिमला का व्यू। शिमला का व्यू है। देखिए मेरी ना शिमला ही मेरा बर्थ प्लेस है और मेरी शादी भी यहीं हुई है। तो आई फील लकी कि हम देवभूमि हिमाचल में और शिमला सिटी में रहते हैं। तो शिमला हिल स्टेशन भी है जैसे सभी को पता है। तो ये बहुत अपने में बहुत ही सुकून वाली बोलते हैं ना, पहाड़ों में रहना तो सुकून वाली ज़िंदगी है। बट क्या है कि अब डेवलपमेंट के चक्कर में लोग इतनी कंस्ट्रक्शंस कर रहे हैं ना, और इसी का नतीजा है कि जो ये बाढ़ आ रही हैं। तो हिमाचल में ये स्थिति पहले नहीं थी, इतनी बारिशें होती ही नहीं थी। जब हम स्कूल टाइम में होते थे तो हमारे जो मेन मंथ होते थे ना मानसून के, वो जुलाई और अगस्त ही होते थे। तो उसके बाद फिर बारिशें जो हैं वो रुक जाती थी और सीजनली हर चीज़ चलती थी। और अब तो पूरा सिनेरियो चेंज हो गया हुआ है। नो डाउट कि ब्यूटी ही बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, बहुत है, नेचर की ब्यूटी बहुत है। बट फिर वो है कि जो ये आधुनिक ज़माने में जी रहे हैं ना अब, तो फिर की टेक्नोलॉजी, कंस्ट्रक्शन, तो मेरा मानना ये है कि छोटा सा घर बनना चाहिए जिसमें कि गुजारा हो सके आपकी फैमिली का। क्योंकि घर एक ऐसी चीज़ है, आप जितना उसको बढ़ाएंगे बनाएंगे वो उतना ही इन्वेस्टमेंट मांगता है आज के टाइम में। तो अब डिपेंड करता है, हर एक की अपनी अपनी सोच है। तो हम भाग रहे हैं, आई डोंट नो किसके साथ, किसके लिए भाग रहे हैं कि हम देखा देखी करते होंगे। आई डोंट नो किस क्या है क्या नहीं। तो ये चीज़ें होनी नहीं चाहिए। आई डोंट नो आप लोगों के क्या व्यूज़ होंगे, तो प्लीज़ काइंडली बताना। और मेरी वीडियोस पे ना कुछ कमेंट्स कर लिया करो कि ये अच्छी है, बुरी है, क्या है। फीडबैक ज़रूरी है ना, तभी फिर वीडियोस बनाने का एक वो लगता है कि चलो यार कोई देख रहा है। अदरवाइज़ तो हम सेल्फी मुँह पे बना रहे खुद के लिए अपने व्यूज़, हमें पता है हम चाहे जितना मर्जी बोले, ठीक है। तो सोशल मीडिया एक प्लेटफॉर्म है अपनी बातें सबके बीच रखने की। तो हर एक इंडिविजुअल को ये हक है और सभी करते भी हैं। तो फिर अब मैं बस के लिए लेट हो रही हूँ, तो फिर इसलिए इतना ही बोलना चाहूँगी। और फिर और अपने व्यूज़ थोड़े शेयर करूँगी, बिकॉज मैं बहुत बातें करती हूँ तो मेरी बातें ख़त्म नहीं होती हैं यूजुअली भी। तो लेट्स सी कि नेक्स्ट वीडियो क्या लेके आती हूँ मैं आपके लिए, क्या व्यूज़ शेयर करती हूँ। तो टेक केयर एवरीबॉडी।